फिर हम ऐड करेंगे इसके अंदर हांडी मसाला, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, फिर इसके अंदर डालेंगे 1 चम्मच भर के घी। अब इसके अंदर ऐड करेंगे हम दही, अब डालेंगे सिरका, अब इसके अंदर डालेंगे भुना कुटा ज़ीरा, ज़रा सी 1 चुटकी इसमें डालेंगे जर्दे का रंग। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे नमक ऐड करके। अब इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिला लूँगी। बताते हैं कैसे करना है। एक पैन में हमने ऑयल लिया, इसके अंदर हमने लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया, मैं इसके अंदर टमाटर ऐड कर रही हूँ। ये टमाटर हो चुके हैं, अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये चिकन। चिकन को इसमें अच्छी तरह से पकने देंगे और इसका पानी सूख जाए और ये अच्छे से भून के इसमें पक जाए। 5 से 7 मिनट तक मैंने इसको हल्की आंच पे पकने दिए। इसका अपना पानी है, मैंने इसमें कोई पानी ऐड नहीं किया है। अब इसको हल्की आंच पे भूनेंगे। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। जब आप ट्राई करेंगे तो आप